चंद्रका जी, आप अपने दर्शकों को कौन सी बीमारी का इलाज बताने वाले हैं? खांसी, बलगम और जो सांस लेने में तकलीफ होती है उसके बारे में ये आज रामबाण उपाय बताने वाले हैं। ये शहद है, ये हल्दी है, हल्दी हल्दी पाउडर, चम्मच, प्याज 2 कटोरे और प्याज पीसने के लिए किसनी? ठीक है। 1 चम्मच शहद लेंगे। जी। एक चम्मच शहद, हल्दी 1 चम्मच लेंगे, हल्दी 1 चम्मच, शहद में हल्दी मिक्स करेंगे। ओके। हल्दी क्या ज़्यादा भी ले सकते हैं क्या? हाँ, ज़्यादा भी ले सकते और ये कितने दिन तक करना उपाय, कब इसको? हैं। 2 दिन में खांसी बलगम सब खत्म ही होता है। वो किसकी, वो गोली बनाना गोली क्या खाने? बनाने का है, ऐसा छोटा छोटा गोली बनाने का है। ये छोटा छोटा गोली बनाने का? इसका ऐसा छोटा छोटा गोली बनाने का है। हम्म। ये बन गया गोली। गोली बन गया है। और ये कब तक खराब नहीं होता, कितने दिन तक रख सकते हैं ये इसको? 15 दिन तक ऐसा भी रखेंगे, 7 दिन फ्रिज में रखेंगे तो 15-20 दिन चलता है। ठीक है। ऐसा फ्रिज के सिवाय रखेंगे तो 7 दिन कुछ भी नहीं होता, खराब होता नहीं। हल्दी और शहद की वजह से खराब नहीं होता। और किस समय लेना है इसको, कुछ सुबह लेना है? एक ऐसा कभी भी आपको लगे कि अभी खांसी चालू है तभी ठीक है। मुंह में डाल के चूसना है बस। चूसना है, खाना नहीं है? हाँ, गले में खराश होती होगी, ये भी इससे हल्दी की वजह से मिट जाती है। और जो कफ इकट्ठा हो जाता है वो सब निकल जाता है। इसके साथ में अपन को प्याज का भी करना है। अच्छा, वो अलग उपाय है? हाँ, प्याज और ये साथ में करेंगे तो 2 ही दिन में कितना भी खांसी हो, हम्म। कितना भी तेज खांसी हो, 2 दिन में खत्म। ठीक इससे है। होएगा ही नहीं। ठीक है। तुरंत फायदे के लिए इसके लिए सफेद प्याज का उपयोग करना है। सफेद और प्याज सफेद प्याज इतना आसानी से मिलते नहीं है तो सफेद प्याज अगर नहीं मिला तो अपना लाल वाला प्याज यूज कर सकते हैं। मतलब सफेद प्याज ज्यादा फायदेमंद रहेगा। हाँ, ज्यादा फायदेमंद। अगर ये करना है, किसना है। किसकी, क्या इसका जूस निकालेंगे क्या? जूस निकालिए। तो कितने प्याज लगेंगे, एक प्याज काफी है कि 2 ये प्याज? प्याज बहुत ज्यादा होता है। प्याज ही लिया आपने? हाँ, आधा प्याज कपड़े के सहारे
इसका जूस निकाल। जूस निकालना है। जूस पीने के बाद में तुरंत गुनगुना पानी पीना जरूरी है, नहीं तो प्याज का जो जूस निकाला पीने के बाद में जलता हुआ अंदर जाता है सीधा। तो गुनगुना पानी पीना ही, गुनगुना ठंडा पानी नहीं चलेगा? नहीं, ठंडा पानी नहीं, गुनगुना पानी ही पीना है, तो अभी खांसी पे असर करेगा। ठीक 101% असर करेगा। ये प्याज का ये जूस निकाला वही 1 चम्मच लेना है ठीक है। और तुरंत पीना है। पीने के बाद में तुरंत गुनगुना पानी पीना है। ठीक है। ऐसा करने से खांसी एक ही दिन में 101% आराम।